انجان چلا آیا, گزارش کر رہا ہوں اندر چلے آیا. مجھے پتا ہے کہ وقت بہت کم ہے, مجھے تھوڑا دیر سے پہنچا اور مجھے لگتا ہے شہر کو پتا بھی نہیں تھا کہ آج اس طرح کا کوئی پروگرام ہے. تو جو چند لوگ میری قسمت میں آ گئے ہیں, کوشش کرتا ہوں انہیں سے تھوڑی دیر گفتگو کرنے کہ اس شہر سے تھا ایک دم انجان چلا آیا. محبوب نگر والوں, بننے کے لیے دل کا مہمان چلا آیا, بننے کے لیے دل کا مہمان چلا آیا. کچھ تو تھی کشش یارو, تم سب کی محبت میں مجبور عمران چلا آیا, مجبور جو ہو کر کے عمران چلا آیا. بڑے بھائی عامر صاحب ابھی اپنی بات رکھ رہے تھے, 12% ریزرویشن پہ بات کر رہے تھے. میں پچھلے 4-5 دن سے ایک ویڈیو سوشل میڈیا پہ تیرتا ہوا دیکھ رہا ہوں, جس میں سامنے کوئی ایک شخص ایک جلسے میں کھڑا ہو کے کسی عام صاحب سے کہتا ہے کہ ہمارے 12% پہ بولیے, ہمارے ریزرویشن پہ بولیے. تو اسے ڈانٹ کر رہے کسی آر صاحب, کہتے ہیں کہ بیٹھ بیٹھ بیٹھ, تیرے باپ سے بات کریں گے. یہ جو لہجہ ہے, اس لہجے میں جو غرور ہے, جو مغروریت ہے, اس کی مخالفت کرنا ضروری ہے, اس کے خلاف بولنا ضروری ہے. شاید 1500 کلومیٹر دور آپ کے بیچ میں اس لیے بھی کھڑا ہوں کہ اگر اب نہیں بولیں گے تو کب بولیں گے. یہ جو وقت ہے, جو بڑی نفیس اردو بول کر کے آپ کے بیچ میں آپ کے اپنے ہونے کا احساس دلا کر کے آپ سے ووٹ لے کر کے تخت پر بیٹھے ہیں, ان کا غرور ساتھ میں آسمان پر ہے. انہیں اتارنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ بولیں, ان کے خلاف آواز اٹھائیں ان کے خلاف, ورنہ یہ جو 4 دن کی بہار ہے جب یہ ختم ہوگی تو پھر 5 سال انتظار کریں گے آپ. میں اس لیے آپ کے بیچ میں کھڑا ہوگا, ایک نظم پڑھتا ہوں. تھوڑا سا بہت تھوڑے سے لوگ ہیں اور میں کوشش کرتا ہوں کہ انہیں تھوڑے سے لوگوں کو ایک بہت بڑی تعداد بنانے کی ہمت کروں. جنگ لازم ہو تو لشکر نہیں دیکھا جاتا. میں ہمت کرتا ہوں تھوڑا سا آپ سب کی بیداری ملے کہ واہ رے واہ رے کے سیار. آپ کو لگتا ہے کہ ٹی آر ایس کوئی پارٹی ہے؟ نہیں عامر صاحب, وہ کوئی پارٹی نہیں ہے, دراصل وہ ایک پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی ہے. پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی ہے اور سمبل بھی ملا ہے کار کا. اس کار میں 4 سیٹ ہوتی ہے, آپ تو جانتے ہی ہیں. ڈرائیونگ سیٹ ابو کے ہاتھ میں ہے, بغل میں بیٹا بیٹھ لیتا ہے, پیچھے بیٹی بیٹھ لیتی ہے. آپ کو غلط فہمی ہے کہ آپ کے لیے کوئی جگہ ہے, وہاں آپ کے لیے دراصل کوئی جگہ نہیں ہے. اور وہ غریبی مٹانے کی باتیں کر رہے ہیں, عام عوام کا درد مٹانے کی باتیں کر رہے ہیں. تب مجھے کسی کا ایک شعر یاد آتا ہے کہ غریبی کو مٹا دینے کی باتیں صرف باتیں ہیں, جو خود دولت کے بھوکے ہیں غریبی کیا مٹائیں گے. اور کیسی آر صاحب, غریبوں کا لہو تو آپ کی کاروں کا ڈیزل ہے. غریبی مٹ گئی تو آپ کیا رکشہ چلائیں گے؟ میں ہمت کرتا ہوں, میں مصرے پڑھتا ہوں اور آپ سے دعائیں مانگتا ہوں. جو 20-21 منٹ میرے پاس بچے ہیں, جو پیچھے کچھ لوگ 2-4 لوگ کھڑے ہیں, ان سے بھی گزارش کر رہا ہوں کہ آ جائیے. مجھ سے اتفاق رکھتے ہیں تب بھی آ جائیے, نہیں رکھتے تب بھی آ جائیے. جانے کے بعد فیصلہ کریے گا کہ اتفاق رکھ پائے یا نہیں رکھ پائے. جو پیچھے کچھ بزرگ ہیں سب کو شامل کرتا ہوں. میں نے کہا نا, جنگ لازم ہو تو لشکر نہیں دیکھا جاتا. میں اسی چھوٹے سے عوام جو یہاں پہ موجود ہے, اسے ایک لشکر بنانے کی ہمت کرتا ہوں کہ واہ رے کے سیار. میں بڑا ہنگامے میں پڑھنے کا آدی ہوں, بڑی بھیڑ میں پڑھنے کا آدی ہوں, لیکن میرا دوست ہے شریدھر, سورگی وٹھل راؤ صاحب کے بیٹے ہیں, آپ کے جو ایکس ایم پی ہیں, انہوں نے مجھ سے کہا کہ عمران بھائی چلنا ہے, بہت تھوڑے سے لوگ ہیں, ملاقات کرنی ہے. میں نے کہا یہ جو لڑائی ہے, یہ لڑائی بہت بڑی ہے, اور اس لڑائی میں اگر آپ مجھے 10 لوگوں کے بیچ میں بھی لے چلیں گے تو میں چوراہے پہ کھڑا ہو کے بات کروں گا.
क्योंकि ये अपना स्टार्डम देखने का वक्त नहीं है, ये हजारों की भीड़ देखने का वक्त नहीं है, ये वक्त वो है कि एक एक शख्स के पास जाइए, उससे गुफ्तगू करिए, उसे बताइए कि ये इलेक्शन महज एक असेंबली का इलेक्शन नहीं है, ये इलेक्शन महज एक एमएलए चुनने का इलेक्शन नहीं है। दरअसल तेलंगाना के असेंबली का जो ये इलेक्शन है, ये 2019 में दिल्ली की गद्दी के लिए जो फाइनल होगा उसका सेमीफाइनल है। मैं इसके आपके बीच में अपना दामन फैला के खड़ा हूं कि 2019 में अगर आप चाहते हैं कि दिल्ली की गद्दी पर गांधी के कातिलों के हिमायती बैठे, तो जिसको चाहिए उसको वोट दीजिए। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि 2019 में दिल्ली की गद्दी पर गांधी के कातिलों के खिलाफ जो लोग खड़े हैं अगर वो बैठे, तो कहीं ना कहीं आपको सोचना तो पड़ेगा, आपको इस हुकूमत को बदलना तो पड़ेगा। मैं मिसरे पढ़ता हूं और आपसे दुआएं मांगता हूं साहब कि एक वादे को निभाने के लिए वोट करो, एक वादे को निभाने के लिए वोट करो, अपनी दस्तार बचाने के लिए वोट करो, अब तक सबको जिताने के लिए वोट किया। जो मेरा मकसद है, जो मेरा मिशन है और जो मेरे इशारे हैं उसे समझिएगा। अपनी दस्तार बचाने के लिए वोट करो, अब तक सबको जिताने के लिए वोट किया, अब की कातिल को हराने के लिए वोट करो, अब की कातिल को हराने के लिए वोट करो। हमारे जो डीसीसी प्रेसिडेंट है कोतवाल साहब अलहमदुल्ला, इनकी बड़ी बड़ी तारीफें सुनता रहा हूं, तो बड़ी ख्वाहिश थी कि इनसे कभी मुलाकात होगी, किसी मुशायरे के हवाले से महबूब नगर जाऊंगा तो अलहमदुल्ला पता चला था इनके बारे में कि ये जहां खड़े हो जाते हैं एक लश्कर इनके साथ रहता है और वो आज दिखाई भी पड़ रहा है। सलाम करता हूं इनकी मोहब्बतों को और इनकी ताकत को भी, जो शहर में अलहमदुल्ला लोगों में इनकी मकबूलियत है उसको भी सलाम करते। मैं नज़्म सुनाता हूं साहब के वाहरे वाहरे केसियार, वाहरे वाहरे केसियार, मेरे रिजर्वेशन पर बोलो चुप क्यों हो सरकार, वाहरे वाहरे केसियार, वाहरे वाहरे केसियार। यूं तो मुसलमानों का पकड़े हाथ नजर आते हो, वो कह रहे हैं आजकल कि मैंने तो बिल पास करके भेज दिया था, लेकिन मोदी जी नहीं चाहते, मोदी जी नहीं चाहते। ये आपने उस वक्त क्यों नहीं पूछा था केसीआर साहब, जब नोटबंदी होने के बाद आप भाजपा की गोद में बैठ के उसका समर्थन कर रहे थे, केसीआर साहब ये बात आपने उस वक्त क्यों नहीं पूछी थी कि आप हमारा बिल पास करेंगे या नहीं करेंगे, जब ट्रिपल तलाक के मुद्दे पर आप लोकसभा में उनका सपोर्ट कर रहे थे। आपने उस वक्त क्यों नहीं पूछा जब प्रेसिडेंट के इलेक्शन में आप अपना कोट जो है वो भाजपा के दामन में डाल रहे थे। तब मैं मिसरे पढ़ता हूं साहब कि यूं तो मुसलमानों का पकड़े हाथ नजर आते हो, गुंजाइश नहीं है, या तो ना उस पार रहेगी या तो ना उस पार रहेगी। हमारे कुछ मेहमान और हाजिर हैं, हम उनका खैर मकदम करते हैं, उनका इस्तकबाल करते हैं। हमारे केशन पर बोलो चुप क्यों हो सरकार, वाहरे वाहरे केसियार, वाहरे वाहरे केसियार। यूं तो मुसलमानों का पकड़े हाथ नजर आते हो। अगला मिसरा सच लगे तो जितने भी लोग यहां मौजूद हैं एक एक शख्स की तालियां मेरे बात के समर्थन के मुहर में लगनी चाहिए कि यूं तो मुसलमानों का पकड़े हाथ नजर आते, लेकिन मोदी के साथ नजर आते हो, दिल्ली में लेकिन मोदी के साथ नजर आते हो, चीख चीख कर पूछ रहा है तुमसे तेलंगाना। अब अगर मेरा दर्द आपको अपना दर्द लगे तो महबूब नगर वालों अपनी तालियों का शोर पहुंचाना कैसे आप साहब तक कि चीख चीख कर पूछ रहा है तुमसे तेलंगाना, हम लोगों के कातिल से
कैसा है याराना, हम लोगों के कातिल से ये कैसा है याराना। जो मैं कहने जा रहा हूं मैं जानता हूं ये आप भी कहना चाहते हैं, क्यों ना आपको मैं कह डालूं, क्यों ना आपको मैं कह डालूं, मोदी जी का यार वाहरे वाहरे केसियार, वाहरे वाहरे केसियार। मेरे रिजर्वेशन पर बोलो चुप क्यों हो सरकार, वाहरे वाहरे केसियार, वाहरे वाहरे केसियार। कविता जी कहते हैं कि अखिलेश के लोग तो परिंदे हैं, इन्हें दाना डाला जाएगा और ये चले आएंगे। महबूब नगर वालों, तेलंगाना वालों, मैं जानता हूं आप जिंदा जमीर के लोग हैं। मुझे हैरत है कि आपके सूबे की रूलिंग पार्टी जिसको आपने वोट देकर के हुकूमतों पे बिठाया, वो इस तरह की बातें करने की हिम्मत कैसे कर लेते हैं लोग, ऐसा सोच कैसे लेते हैं कि आप लोग परिंदे हैं। 7 दिसंबर को उन्हें बताइएगा कि हम परिंदे हो सकते हैं, लेकिन हम वो परिंदे नहीं हैं जो दाना डालने पर आपके पास आएंगे। दरअसल हम वो परिंदे हैं जो उड़ना सीख चुके हैं, हम अपनी परवाज रखते हैं, हम दरअसल शाहीन हैं। हम अगर परिंदे हैं तो हम शाहीन हैं, हम आपकी उम्मीद वाले परिंदे नहीं हैं। मैं मिथरे पढ़ता हूं और आपसे दुआ मांगता हूं साहब के, क्यों ना आपको मैं कह डालूं, मोदी जी का यार वाहरे वाहरे केसियार, वाहरे वाहरे केसियार। बात गरीबों की करते हैं कार चलाने वाले। अभी देख रहा था मैं सामने से रैली गुजर रही थी, जानबूझ करके लाउड स्पीकर का शोर थोड़ी देर रोक के रखा गया था कि आप डिस्टर्ब हो। जिनकी जहनियत ऐसी है, जिनकी जहनियत ऐसी है कि वह सुकून से आपको एक मीटिंग तक नहीं करने देना चाहते, तकरीर तक नहीं करने देना चाहते। आज का ही वाक्या है, मेरा ख्याल है शायद कल का वाक्या है कि रेवंत रेड्डी साहब को सुबह सुबह पुलिस पहुंचती है, अरेस्ट कर लेते हैं, हाउस अरेस्ट, और शाम को छोड़ती है। ये जो गुजरात मॉडल है ना, जो काम दिल्ली में बैठ के नरेंद्र मोदी करते हैं, वही काम आजकल केसीआर साहब कर रहे हैं। और अगर आपको लगता है कि सिलसिला रेवंत रेड्डी पर रुक जाएगा तो आप गलतफहमी के शिकार हैं। यह सिलसिला रेवंत रेड्डी से होता हुआ हम तक आप तक आएगा आएगा। इसलिए जो गुरूर भरा हुआ है, ऐसे लोगों को जवाब देना सीखिए, ऐसे लोगों को बताना सीखिए, उनके सवाल पूछना सीखिए। जिन्हें यह लगता है कि उनके पास पैसे बहुत है, वो पैसे से खरीद लेंगे आपके वोट को, आपके जमीन को खरीद लेंगे। उन्हें बताइए कि रब ने बख्शा है जो ईमान नहीं बिकता है। तैयार रहिएगा, रब ने बख्शा है जो ईमान नहीं बिकता है, यानी अल्लाह का फरमान नहीं बिकता है। वो जो ऑटों के खरीदार यहां आएंगे उनसे कहना के मुसलमान नहीं बिकता है, नहीं बिकता है, उनसे कहना के मुसलमान नहीं बिकता है। के बात गरीबों की करते हैं कार चलाने वाले। एक तरफ कार है, एक नज़्म आपको सुनाता हूं, जिन चीजों के लिए कोशिश करता हूं आपको वो सब सुनाऊं जिन चीजों के लिए या तो बहुत बदनाम हूं या बहुत मशहूर हूं। 4 मिसरे पढ़ता हूं के मोहब्बत भाईचारे के दीवाने दिन ही लौटा दो। मैं तेलंगाना के हुकूमत से भी मुखातिब हूं और दिल्ली वाले से भी के मोहब्बत भाईचारे के दीवाने दिन ही लौटा दो। वो सस्ती दाल सब्जी के सुहाने दिन ही लौटा दो। ये अच्छे दिन तो अंबानी अडानी को मुबारक हो,
हमें ऐसा करो साहेब पुराने दिन ही लौटा दो, हमें ऐसा करो साहेब पुराने दिन ही लौटा दो। राजस्थान की एक मीटिंग में अमित शाह कहते हैं कि भाजपा की हुकूमत तो 50 साल के लिए आई है, इसका पैर कोई हटा नहीं सकता। केसीआर साहब कहते हैं कि हमारी लड़ाई किसी से है ही नहीं, हम तो एक तरफा जीत रहे हैं। ये जो गुरूर है, ये जो मगरूरियत है, शायद उन्हें आप से कोई लेना देना नहीं है, शायद उन्हें आप पे यकीन नहीं है, वरना आपने तो उन्हें 5 साल के लिए कुर्सी सौंपी थी। ये 4 साल में ही ज्योतिषी से पूछ करके वो असेंबली भंग न कर देते, उन्हें शायद आप पर यकीन नहीं है। ऐसा हाकिम जो आप पर यकीन तक नहीं करता और जिसे यह गुरूर है कि वो किसी भी तरह से जीत लेगा, चाहे दिल्ली वाले हो चाहे आप यहां वाले हो, उन्हें यह पता नहीं कि ऊपर एक ताकत बैठी है, जब उसका निजाम चलता है तो दुनिया के निजामों का नहीं चलता। मैं 4 मिसरे पढ़ता हूं साहब। कि तेरी शोला बयानी से ज्यादा कौन समझेगा, लहू का रंग पानी से ज्यादा कौन समझेगा, आज कुदरत की लाठी में कहां आवाज होती है, ये बातें आडवाणी से ज्यादा कौन समझेगा, ये बातें आडवाणी से ज्यादा कौन समझेगा। ये जो इस तरह की ताकतें हैं जो बड़ी बड़ी गाड़ियां और बड़े बड़े जुलूस लेकर के निकलते हुए डिस्टर्ब करती हैं, उन्हें बताया जाए कि गमों की आंच में भी मुस्करा कर चलना पड़ता है, ये दुनिया है, यहां चेहरा सजा कर चलना पड़ता है, और तुम्हारा कद मेरे कद से बहुत ऊंचा सही, लेकिन चढ़ाई पर कमर सबको झुका कर चलना पड़ता है, चढ़ाई पर कमर सबको झुका कर चलना पड़ता है। उन्हें यह बताया जाए कि मैं पिछले 12-13 दिन से तेलंगाना के एक एक इलाके में जाकर के देख रहा हूं, अवाम गुस्से में है, अवाम पूछ रही है उनसे सवाल कि मेरा 12% रिजर्वेशन कहां है, गांव की अवाम पूछ रही है कि मेरा 2 बेडरूम कहां है, आप तो 300 करोड़ के बंगले में रह रहे हैं, ऐसा बंगला जिसका बाथरूम तक बुलेट प्रूफ बना हुआ है। मुझे हैरत होती है कि केसीआर साहब की सवाम ने आपको कुर्सी पे बिठाया, उस अवाम से आप इतना डरते हैं कि अपना बाथरूम तक बुलेट प्रूफ बनवा रखा है, किस बात का डर है मेरे भाई। ये जो तख्त है इस पे हमेशा कोई नहीं रहता है, किस बात का गुरूर है। मैं मिसरे पढ़ता हूं और आपसे दुआएं मांगता हूं साहब, आप बहुत अच्छा सुन रहे हैं, एक नज्म सुनाने की मेरी ख्वाहिश है, वो नज्म सुना करके फिर आपसे विदा लूंगा। के सुना था के बेहद सुनहरी है दिल्ली, समंदर सी खामोश गहरी है दिल्ली, सुना था के बेहद सुनहरी है दिल्ली, समंदर सी खामोश गहरी है दिल्ली, मगर एक माँ की सदा सुन न पाए तो लगता है गूंगी है बहरी है दिल्ली। एक माँ जिसका बेटा पिछले 2 साल से गायब है, उस माँ की तरफ से ये नज़्म पढ़ता हूं, नजीब के माँ के आंसुओं का दर्द आप तक पहुंचाने की हिम्मत करता हूं। सुना था के बेहद सुनहरी है दिल्ली, समंदर सी खामोश गहरी है दिल्ली, मगर एक माँ की सदा सुन न पाए तो लगता है गूंगी है बहरी है दिल्ली, वो आंखों में अशकों का दरिया समेटे, वो उम्मीद का एक नजरिया समेटे, वो आंखों में अशकों का दरिया समेटे, वो उम्मीद का एक नजरिया समेटे, यहां कह रही है वहां कह रही है, तड़प करके ये एक मां
के नहीं पूछता है कोई हाल मेरा, कोई ला के दे दे मुझे लाल मेरा, कोई ला के दे दे मुझे लाल मेरा, कोई ला के दे दे मुझे लाल मेरा। उसे ले के वापस चली जाऊंगी मैं, पलट कर कभी फिर नहीं आऊंगी मैं। तीन तलाक के मुद्दे पर लाल किले की दीवार पर खड़े होकर के, पार्लियामेंट में खड़े होकर के नरेंद्र मोदी साहब कहते हैं कि मुस्लिम बहनों को उनका हक दिलाना चाहते हैं। केसीआर साहब के सारे एमपी तीन तलाक के मुद्दे पर नरेंद्र मोदी जी के साथ खड़े हो जाते हैं। मेरा मन करता है मैं कभी कभी जाऊं उनकी चौखट पर 7 RCR के बाहर दिल्ली में और चीख करके कहूं कि मोहतरम नरेंद्र मोदी साहब, अगर आप सच में मुस्लिम बहनों को उनका हक दिलाना चाहते हैं तो मान लीजिए नजीब की अम्मी को अपनी बहन, वापस ला दीजिए उसके बेटे को, तब तो मैं जानूं कि आप हक दिलाना चाहते हैं, वरना ये सियासी लफाजे आपने पास रखी है हजरत। मैं मिसरा पढ़ता हूं और आपसे दुआएं मांगता हूं साहब कि उसे ले के वापस चली जाऊंगी मैं, पलट कर कभी फिर नहीं आऊंगी मैं, वही है बुढ़ापे का मेरे सहारा, वो बिछड़ा तो जिंदा ही मर जाऊंगी मैं, वही है मेरी जिंदगी की कमाई, वही है मेरी जिंदगी की कमाई, वही तो है सदियों का आमाल मेरा, कोई ला के दे दे मुझे लाल मेरा। और मेरा ईमान मेरा यकीन ये कहता है कि चाय वाले बाबू को बड़ा मतलब ये सोच के आया था कि महबूब नगर की जो आवाम है उसे पता होगा, वो बहुत उसी जिंदा दिली उसी जोश के साथ सुनेंगे जैसे वो जाने जाते हैं। लेकिन मैं इस यकीन से पढ़ रहा हूं कि जोश अभी तक थोड़ा सा ठंडा है, वो अब उभर करके आपका सामने आएगा। मैं पढ़ता हूं, कुछ और नहीं मांग रहा आपसे, दुआएं मांग रहा हूं, अपना दामन आपके दुआओं से भर के जाना चाहता हूं। मैं पढ़ता हूं साहब जी, हाँ मुझे मुझे पता है ऐलान भी नहीं हुआ और ऐलान ना होने के पीछे की वजह भी पता है, लेकिन ठीक है कोई नहीं। मैंने कहा ना मुझे एक आदमी से जाके गुफ्तगु करना पड़े तो मैं उससे गुफ्तगु करूंगा, उससे मुलाकात करूंगा, क्योंकि ये मेरी खुशनसीबी है कि अगर मुझे मुझे थोड़े से भी लोग मिल गए तो ये मेरी खुशनसीबी है कि मुझे दुआ देने वाले 10, 20, 50, 100, 200, 400 हाथ और मिल गए जो मेरे लिए दुआएं करेंगे। क्योंकि जो सच आज के दौर में मैं बोलने की हिम्मत कर रहा हूं हुकूमत की आंख से आंख मिला करके, वो सच बोलना बड़ा मुश्किल है। लोग मुझे समझाते हैं कि डरा करो इमरान, परेशान हो जाओगे, लेकिन मैं आपकी दुआओं के भरोसे कह देता हूं कि मोहब्बत कौन करता है, सियासत कौन करता है, मुझे मालूम है मेरी हिफाजत कौन करता है, मुझे मालूम है मेरी हिफाजत कौन करता है। और हमी ने लाज रखी है बुजुर्गों की यहां, वरना सभी टुकड़ों पे पलते हैं, बगावत कौन करता है। भले ही आज आप थोड़े से लोग हैं लेकिन आपको बड़ा हक अदा करना है। मैं मिसरे पढ़ता हूं, दुआएं मांगता हूं आपके साथ कि सच बात की पैरोकारी है। एक शायर क्यों खड़ा है आज इस स्टेज पर, आमिर भाई मेरे बड़े भाई की तरह वो बैठे हैं, मुझसे लोग कहते हैं आप सियासी जमात के स्टेज पर क्यों खड़े हैं। मैं इसलिए खड़ा हूं, मैं बता रहा हूं मैं क्यों खड़ा हूं। मैं इसलिए खड़ा हूं कि मैं अपने आने वाली नस्लों से आंख मिला के कह सकूं कि जब पूरे मुल्क को मॉब लिंचिंग के नाम पर लूटा जा रहा था, मारा जा रहा था, और तमाम सूबे की हुकूमतें चुपचाप नरेंद्र मोदी के पीछे हाथ बांध के खड़ी थी, तब एक कलमकार ने अपने कलम को गिरवी नहीं रखा था, वो लड़ रहा था, वो बोल रहा था, वो बिना झूठे बोल रहा था, बिना डरे बोल रहा था कि सच बात की पैरोकारी है, 100 झूठ पे 1 सच भारी है, हर दौर में सच के साथ रहे शायर की जिम्मेदारी है, शायर की जिम्मेदारी है, मैं आग से लड़
लड़ने निकला हूँ, अंगारों से क्या डरना, क्या डरना, मैं शायर हूँ एक शायर को सरकारों से क्या डरना, क्या डरना। जब मैं दिल्ली वाले मुखिया की बातें सुनता था, उनका भाषण सुनता था पिछले 4 साल से, तो मुझे लगता था दुनिया में इनसे ज्यादा लंबा फेंकने का हुनर किसी को नहीं आता, इनसे ज्यादा जुमलेबाजी किसी को नहीं आती। लेकिन पिछले 1.5 हफ्ते से आम वाले की तकरीरें सुन रहा हूं, और तब मैंने ये पाया कि कोई उस बंदे को पछाड़ सकता है लंबी फेंकने में तो वो आप वाला है। जोड़ी बहुत अच्छी है, कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। और महबूब नगर वालों, आपको क्या लगता है ये 9 महीने पहले इलेक्शन क्यों हो रहा है जो 5 साल मुकम्मल होने पे होना था? दरअसल वो इसलिए हो रहा है कि अगर 5 साल मुकम्मल करके होता तो पार्लियामेंट के साथ असेंबली का इलेक्शन होता, और पार्लियामेंट के साथ इलेक्शन होता तो ये जो छुपा हुआ चेहरा है केसीआर साहब का, वो खुल के सामने आ जाता है। ये इसलिए 8 महीने पहले हो रहा है कि वो अखिलेतों के बीच में जाके कहेंगे कि नहीं, हम तो नरेंद्र मोदी के खिलाफ खड़े हैं, और आप उन्हें वोट दे दें, उनकी हुकूमत बन जाए। और जैसे ही पार्लियामेंट का इलेक्शन आए, साहब जा करके उधर गोदी में बैठ जाएं, एनडीए में बैठ जाएं और उनकी हुकूमत बना दें। दरअसल पीछे सिर्फ और सिर्फ यही मकसद है। आपकी लड़ाई 2 ताकतों से है, एक ताकत जो आरएसएस है और दूसरी वो ताकत है जो टीआरएसएस है, टोटल आरएसएस। के झूठों का नारा हारेगा, मेरा ईमान बोल रहा है, आपके भी ईमान में हरारत पैदा हो तो मुझे जिंदा दिल के साथ इस शहर से वापस भेजना। के झूठों का नारा हारेगा, अल्लाह कमारा हारेगा, आमीन कहो आमीन कहो, नमरूद दोबारा हारेगा, नमरूद दोबारा हारेगा, जब जंग पे निकले हो तो फिर तलवारों से क्या डरना, क्या डरना, मैं शायर हूँ एक शायर को सरकारों से क्या डरना, क्या डरना। महान बादशाह सिकंदर ने यूनान फतेह किया, यूनान फतेह करने के बाद जीत का जश्न मनाने के लिए शहर की सड़कों पर निकला तो उसने देखा कि एक फकीर आदमी जश्न से बेखबर होकर के सो रहा। सिकंदर को गुस्सा आया, सिकंदर अपने घोड़े से उतर करके उस फकीर के पास गया और लात मार के उस सोते हुए फकीर को जगा के कहा कि क्यों रे फकीर, मैंने शहर फतेह कर लिया, पूरा शहर जश्न मना रहा और तू सो रहा। फकीर ने नींद में डूबी हुई आंखों से सिकंदर को देखा और देख करके कहा कि शहर फतेह करना बादशाह का काम है और लात मारना गधे का काम है। क्या खुदा की दुनिया में इंसानों की इतनी कमी हो गई कि उसने बादशाह के गधे के हाथ में सौंप दी? 7 दिसंबर की सुबह जब ईवीएम की कतार में खड़े होना तो इस बात को याद रखना, आपकी बटन अगर गलत जगह दबी तो बादशाह फिर से गधों के हाथ में जाएगी और 5 साल हमारे आपके नसीब में लात खाना रह जाएगा। मैं गुजारिश कर रहा हूं कि अपने वोट की ताकत को पहचानिए, अपने वोट की अहमियत को पहचानिए। आपको लगता है कि एक सरफिरा सा शायर आया था, नया लड़का, आपके बेटे की तरह, आपके भाई की तरह, वो ये कह रहा था कि इलेक्शन जो है हिंदुस्तान के मुस्तकबिल का इलेक्शन है, भला ये कैसे हो सकता है? हाँ, मैं जो कह रहा हूं, मेरी इस बात को बहुत संजीदगी से समझना। ये जो नंगा नाच हो रहा है अलग अलग सूबों में, राजस्थान से लेकर झारखंड से लेकर के उत्तर प्रदेश में, आज मैं यहां तकरीर कर रहा हूं, आपके बीच में खड़ा होकर आपसे मुखातिब हूं, और बुलंदशहर की एक चौकी में पुलिस के एक इंस्पेक्टर को सरेआम भीड़ ने घेर करके मार दिया। कोई डर नहीं बचा है, कोई डर नहीं बचा है आवाम में। वो सिर्फ इसलिए है क्योंकि जो दिल्ली में हुकूमत बैठी है वो चाहती है ऐसा हो। मैंने कहा ना, मेरी लड़ाई छोटी नहीं है। मैं असेंबली का इलेक्शन होता, महज एक एमएलए का इलेक्शन होता तो आपके सामने दामन फैलाने बिल्कुल ना आता। मेरा काम तो यह था कि मैं किसी मुशायरे में आऊं, हजारों की भीड़ हो, मुशायरे में शायरी सुनाऊं, लिफाफा लूं, घर चला जाऊं। मैं क्यों शहर दर शहर खाक छानता हूं आपके गांव? वो इसलिए फिर रहा हूं मेरे भाइयों,
क्योंकि मैं नहीं चाहता कि 20 साल बाद मैं अपने बच्चों को आंख दिखाने लायक न बचूं, अपने बच्चों को चेहरा दिखाने लायक न बचूं। जब यह हिंदुस्तान पूरी तरह से भीड़ का हिंदुस्तान बन चुका हो, मैं उसके खिलाफ लड़ाई लड़ रहा हूं, मैं अंधेरे के खिलाफ लड़ाई लड़ रहा हूं। इस लड़ाई में आपको मेरा साथ देना पड़ेगा, और आपकी जो एक वोट की ताकत है, इसे महज एक वोट मत समझना। यह ताकत दरअसल वही ताकत है कि जब खाने काबा को ढहाने के लिए अब्रहा आया था हाथियों का झुंड लेकर के, तो उस शहर के लोगों को लगा कि अब खुदा का घर तो ढह जाएगा, कौन रोकेगा, कौन आगे आएगा। आसमान में अबाबीले नजर आई और अबाबीलों के पंजों में एक कंकर था। जब वो कंकर बरसा है तो अब्रहा का लश्कर कहां उड़ गया, किसी को पता भी नहीं चला। दरअसल आपके हाथों में जो एक बटन दबाने की ताकत है, वो अबाबील के पंजों में दबा हुआ वही कंकर है। आपको समझना है इस बात को। 7 दिसंबर की सुबह जाइए, कतार में खड़े होइए, और ईवीएम के कतार में लगते वक्त एटीएम की कतार को मत भूलिएगा, जो जबरदस्ती आप पर थोपी गई थी। जाइए, बदल के रख दीजिए निजाम को, बदल के रख दीजिए। मैं राजस्थान होकर के आया हूं। एक तरफा जीत रही है कांग्रेस राजस्थान में, क्लीन स्वीप कर रही है। मैं मध्य प्रदेश होकर के आया हूं, एक तरफा जीत रही है, लेकिन पूरा मुल्क इस वक्त तेलंगाना की तरफ देख रहा है कि तेलंगाना में अलायंस क्या करने जा रहा है, तेलंगाना में ये जो एकजुटता हुई है ये क्या करने जा रही है। मैं आपसे वादा करता हूं कि आप तेलंगाना की हुकूमत बदल के दिखा दीजिए। इंशाल्लाह 2019 में मुल्क का अमन पसंद इंसान दिल्ली की गद्दी से लोगों को उतार के रख देगा। ये वादा है, ये यकीन है मेरा। मैं आज आपसे बहुत ज्यादा गुफ्तगू करने नहीं आया था। मेरे बहुत प्यारे दोस्त श्रीधर साहब, आपके जो एक्स एमपी हुआ करते थे, लेट पिट्ठल राव साहब उनके साहबजादे हैं और ये मेरे दोस्त हैं। इन्होंने मुझसे कहा कि इमरान भाई, मैं चाहता हूं कि उस इलाके में मेरे अपने लोग हैं, मेरे वालिद ने अपने खून पसीने से सींचा है उस इलाके को, मैं चाहता हूं कि चलूं वहां आपकी मुलाकात कराऊं लोगों से। तो मैंने भी कहा कि चलो, भले ही कोई ऐड नहीं हुआ, कोई प्रचार नहीं हुआ, लोग कम आएंगे, भीड़ कम आएगी, तो शहर को पता ही नहीं है कि इस तरह का कोई प्रोग्राम है, लेकिन चलो मेरे भाई चलता हूं। उस शहर के अगर एक बुजुर्ग ने भी मेरे सर पे हाथ रख के दुआएं दे दी, तो ये महबूब नगर है। यहाँ के बुजुर्गों ने जिसे दुआएं दे दी, वो जर्रा भी आफ्ताब बन गया। मैं जानता हूं, मैं इसलिए आपके इलाके में आपसे मुलाकात करने के लिए महज आया हूं, और दुआएं समेट करके लेके जाऊंगा, और गुजारिश भी करूंगा कि मेरे आने का भरम भी रखिएगा, मेरे आने की लाज भी रखिएगा। मैं 4-6 मिसरे और सुनाता हूं, क्योंकि वक्त बिल्कुल मुकम्मल होने को आ गया है, वक्त पूरा खत्म हो रहा है। मैं वक्त जो खत्म हो रहा है उसके नाम एक बहुत छोटी सी नज़्म करके इस सफर को खत्म करता हूं। के हम कहां कब किसी के असर में रहे, हम कहां मुझको जालिम का तरफदार नहीं लिख सकते, कम से कम वो मुझे लाचार नहीं लिख सकते, और जहां हथेली के लिए बोल रहा हूं जो सच, उसको इस देश के अखबार नहीं लिख सकते, उसको इस देश के अखबार नहीं लिख सकते। एक शायर हिम्मत करते हुए पढ़ता है कि हम कहां, ये भी मिलेगा क्या, मुझे तो पता था खाली दुआ से ही काम चला रहा है। शुक्रिया भाई भाई, सामने से पढ़ना। कब किसी के असर में रहे, हम तो चुभते सभी की नजर में रहे। हमसे मेरी मुराद सिर्फ इमरान से नहीं है, हम आमिर भी हैं, हम श्रीधर भी हैं, हम अहमद भी हैं, हम कोतवाल साहब भी हैं, और हम जो है वो आप भी हैं। तमाम मैं से मिलकर के हम बनता है, और हम का मतलब हा से हिंदू, माँ से मुसलमान होता है। हम जिस हिंदुस्तान को बनाने का साथ देख रहे हैं, वह हिंदुस्तान दरअसल गंगा जमुनी तहजीब का हिंदुस्तान है। कि हम कहां कब किसी के असर में रहे, हम तो चुभते सभी की नजर में रहे। हम कहां कब किसी के असर में रहे, हम तो चुभते सभी की नजर में रहे, हम तो चुभते सभी की नजर में रहे। हमके तूफान पे कोई कसीदा लिखे,
उससे बेहतर है कश्ती भंवर में रहे। कमजोर ताली बजाई आपने, अच्छे अच्छे मित्र थे। सुना के मैं गीत गाता रहा, मैं तो जख्मों पे मरहम लगाता रहा। मत समझना के मैं गीत गाता रहा, मैं तो जख्मों पे मरहम लगाता रहा। मैं तो जख्मों पे मरहम लगाता रहा, ये समझ कर के जालिम पिघल जाएगा। मैं तरन्नुम में मातम मनाता रहा। मत समझना, अब देखिए मूड बन गया है, मैं कोशिश करता हूँ कुछ अच्छा सुनाऊं। हालांकि मैं जब शुरू में आया तो मुझे लगा इतनी भीड़ में कैसे सुना पाऊंगा, लेकिन आप यकीन करें यहाँ एक एक शख्स की दुआएं हजारों की तादाद रखती हैं। तो मैं ये मान के चल रहा हूं कि मेरे सामने लाखों लोग बैठे हैं, लाखों बुजुर्ग बैठे हैं। कि मत समझना कि मैं गीत गाता रहा, मैं तो जख्मों पे मरहम लगाता रहा। ये समझ कर के जालिम पिघल जाएगा। मैं तरन्नुम में मातम मनाता रहा, मैं तरन्नुम में मातम मनाता रहा। जब तलक जुल्म की शाम जाती नहीं, जब तलक जुल्म की शाम जाती नहीं, तब तलक हर कलम दो पहर में रहे। हम कहां कब किसी के असर में रहे। बिखरने का, बहकने का, बटने का दर्द हम उत्तर प्रदेश वालों से ज्यादा कोई नहीं समझ सकता। हमारा जख्म तो बड़ा ताजा ताजा सा है मेरे भाई। के एक हो जाइए कोई चारा नहीं, एक हो जाइए कोई चारा नहीं। जालिमों की हुकूमत दोबारा नहीं। कमजोर ताली बज रही है। मैं चाहता हूं कि महबूब नगर को पता चले कि हाँ यहां किसी ने अपने जख्म आपको दिखाए थे, यहां किसी ने अपने दिल के फफोले आपके सामने फोड़े थे। मैं पढ़ता हूं मिस्र के एक हो जाइए कोई चारा नहीं, जालिमों की हुकूमत दोबारा नहीं। सच का जुगनू अकेला बहुत है, मगर झूठ का कोई सूरज गवारा नहीं। एक हो जाइए कोई चारा नहीं, जालिमों की हुकूमत दोबारा नहीं। सच का जुगनू अकेला बहुत है, मगर झूठ का कोई सूरज गवारा नहीं। झूठ का कोई सूरज गवारा नहीं, भीड़ का कोई चेहरा नहीं मिल सका। मेरे इसी कंधे पर अपना सर रख के बहुत देर तक रोती रही है नजीब की माँ। मेरे इसी दामन में, मेरा अल्लाह गवाह है इस बात का, मेरे इसी दामन में 55 साल के पहलू खान, जिन्हें अलवर में पत्थरों से कूच कूच करके मार दिया गया था, उनकी 85 साल की दोनों आंखों की नाबीना मां बहुत देर तक मेरे कुर्ते का दामन पकड़ के रोई है। मेरे आंसू जज्ब हैं इस दामन में, शायद वही आंसू आपसे बांटने आया। कि भीड़ का कोई चेहरा नहीं मिल सका, का कोई चेहरा नहीं मिल सका। बस हमारे जनाजे खबर में रहे। हम
कहां कब किसी के असल में रहे, हम तो चुभते सभी की नजर में रहे। आज आपके बीच आया बिना आपको खबर किया, आया आप भी बेखबर थे और मैं भी बेखबर था कि ऐसा होगा, लेकिन मैं वादा करता हूं कि 7 दिसंबर को अपने जहन का सही इस्तेमाल करिएगा और बदल दीजिएगा इस निजाम को। इंशाल्लाह 11 दिसंबर को कहीं भी रहूंगा आपकी सीट पर मेरी नजर रहेगी और मैं उम्मीद करूंगा कि आप मेरे आने का भरम रखेंगे। और मैं वादा करता हूं इंशाल्लाह कि 11 दिसंबर के बाद मैं श्रीधर को एक बार फिर से मजबूर करूंगा कि श्रीधर मुझे फिर आपके बीच में लेकर आए। मैं आपको बहुत कुछ सुनाऊं, बड़ी ख्वाहिशें हैं, बड़े अरमान हैं जिन्हें आज दिल में समेट के लेके वापस जा रहा हूं। इंशाल्लाह फिर से आने के लिए एक बार वादा करता हूं फिर से आपके बीच में आऊंगा, बहुत कुछ सुनाऊंगा। आज के लिए बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बतें, बहुत सारा प्यार आप सारे।